Hello friends, good morning. Today we'll begin with another topic. Its name is active to passive. It means passivization of given sentences. Before we start active to passive, we must know its diagrammatical situation here. Then we can go towards the next step. First, please look here. Friends, you can look here. Here it's the diagram of active to passive. In the first diagram, you may say WH words plus HV. HV it is in circle, then subject, then again HV, it is in circle. When it is in circle, then you can assume that it may be used after subject and before subject as per the sentence pattern. Agar question hai to aapko malum hona chahiye ki subject se pehle aayega, aur agar ye affirmative hai ya last mein iske full stop aata hai to aapko ye malum hona chahiye ki ye subject ke baad helping verb aayega jahan aavashyak hai. To आप देख सकते हैं इसके बाद वर्ब, वर्ब को मैंने आप स्पेशली देख सकते हैं लाल शाही से, मैंने अलग से ही इसको समझाने के लिए किया है. वर्ब में भी फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म, वी फर्स्ट आईएनजी और मॉडल ऑक्सिलरी आल्सो. हियर द गिवन डायग्राम इज ओनली टू अंडरस्टैंड हाउ टू चेंज फ्रॉम एक्टिव टू पैसिव the affirmative sentences, the negative sentences and the interrogative sentences. For these three types of sentences, this diagram is very useful. After verb form, here comes IONDO. Might be both, might be one. Dono bhi aa sakte hain, ek bhi aa sakta hai. Aur aapko main bata dun ki dono se passive voice banaya ja sakta hai. Agar dono saath mein aate hain तो आगे वाला आई ओ होगा, उसके बाद में आने वाला डी ओ होगा. आई ओ यानी इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, डी ओ यानी डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है. आई ओ जो होता है वो सजीव होता है, एनिमेट होता है, उसको पहचानने के लिए आप अंग्रेजी के होम का प्रयोग कर सकते हैं. डी ओ डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, उसको निर्जीव भी कह सकते हैं, इन एनिमेट हो सकता है और इसको पहचानने के लिए आप वर्ड का प्रयोग कर सकते हैं. आपको याद रखना है कि वर्ब के तुरंत बाद ही आई ओ या डी ओ में से कोई भी आ सकता है, दोनों भी आ सकते हैं, एक भी आ सकता है, दोनों से पैसिव वॉइस किया जा सकता है. यदि आप डी ओ से पैसिव वॉइस करेंगे तो आई ओ जो होगा वो उसके साथ आपको टू लगा के जोड़ना होगा, और अगर आप आई ओ से पैसिव वॉइस बनाते हैं तो आपको डी ओ को रेस्ट पार्ट के साथ जोड़ देना पड़ेगा. आई ओ डी ओ के बाद आप देख सकते हैं बाकी का बचा हुआ भाग रेस्ट पार्ट, वो वैसा वैसा हम जब पैसिवाइजेशन करते हैं तो आप देख सकते हो मैंने एरो किया ऊपर से नीचे तक, आप वहां ला करके उसको वापस लिख सकते हैं. यू कैन राइट एज यूजुअल इट इज गिवन इन द एक्टिव वॉइस एंड यू हैव टू राइट इन पैसिव वॉइस इन द सेम वे. आफ्टर रेस्ट पार्ट देयर माइट बी फुल स्टॉप और इंट्रोगेटिव साइन ऑफ इंट्रोगेटिव. Can also आप ध्यान रखें, if sentence is affirmative then it will begin with subject and it will end with full stop. If subject with WH words or with helping verb then there must be the sign of interrogative. But one thing it is clear that I have written there same full stop. You may look here. If full stop is in active voice, then in passive voice there must be full stop also. If in active voice there is sign of interrogation, then you have to write once again sign of interrogation there. You need not to change any tense, etc. First thing you have to keep in mind that you look here in the second diagram. You may look here. WH will be used on the place of WH. Only who will be changed in by whom. Who will be only changed in by whom. Look there, helping, if there is given helping verb then helping verb must be used
where it is used in active voice, but must clear in mind that do, does, did are not usually in passive voice. In place of do, does, you have to use ESMR. In place of did, you have to use was, were in passive voice. Why? Please look here. So, except do, does, and did, other helping verbs are used as usual, but you have to keep in mind that their number should be changed according to subject or object. Helping verb. Before using helping verb, you have to look here. In place of subject, you have to use object there, and object will be automatically changed into subject. So far as verb is concerned, this is the main icon, or you may say the hard part of any sentence. You look here, looking their verb, you have to change two things there. If verb is in V1, then you have to use be first. Be first means ESMR as an helping verb. If there is V2, then you have to use be second was verb. If there is given V3, you have to use V3 as been there. And if it is there be first ing, then you have to use being from be family. So be family is very important, and all the models are used with be. One thing you have to keep in mind, whether there might be first form, second form, third form, or be first ing in active voice, only you have to use V3 while you make it passive voice. So the family of be is very important. Once again, I am also going to tell you कि मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि मॉडल जब भी कोई चेंज होते हैं उनके साथ बी लगाएंगे. जब ऊपर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दे रखी है तो आपको बी की फर्स्ट फॉर्म का उपयोग करना है हेल्पिंग वर्ब के रूप में. यदि वहाँ सेकंड फॉर्म दे रखी है तो आपको बी की सेकंड फॉर्म का उपयोग करना वॉज वर्ब का उपयोग करना है हेल्पिंग वर्ब के रूप में. यदि वहाँ पर थर्ड फॉर्म दे रखी है तो उसकी दी हुई हेल्पिंग वर्ब के साथ बीन का प्रयोग करना है, जैसे हैज बीन, हैड बीन, विल हैव बीन, शैल हैव बीन. अगर आपको पहले से वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी दे रखी है तो आपको यहाँ पर बिंग का प्रयोग करना होगा, जैसे ईजीएमआर बिंग, वॉज वर्ब बिंग, इसका प्रयोग करना होगा. और ऊपर दी गई जितनी भी वर्ब फॉर्म है, चाहे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, सबको केवल मेन वर्ब ग्रुप में एक ही वर्ब का इस्तेमाल करना है, और उसका वो है वर्ब की थर्ड फॉर्म पास्ट पार्टिसिपल. अगर जिस विद्यार्थी ने वर्ब फॉर्म को अच्छे से समझ लिया, मैं समझता हूँ कि वो पैसिव वॉइस कभी गलत नहीं कर सकता. उसे एक भी टेंस याद रखने की आवश्यकता नहीं है. आई डोंट वॉन्ट टू टेल दैट यू हैव टू कीप इन माइंड द पर्टिकुलर टेंस शुड चेंज इन टू पर्टिकुलर टेंस. नो, ओनली वॉट आई वॉन्ट टू से दैट यू हैव टू कीप इन माइंड इफ V1 इज देयर, यू हैव टू यूज बी फर्स्ट एज एन हेल्पिंग वर्ब. इफ V2 इज देयर, देन यू हैव टू यूज बी सेकंड हेल्पिंग वर्ब. इफ V3 इज गिवन, देन यू हैव टू यूज बीन एज V3 ऑफ द बी. And if ing is given, then being is used. And with all the models, you have to use be. And after these helping verb, you have to use V3 as constant. Rest part you have to write there. I have mentioned earlier. And here you may say last part subject here. Subject can be used with by or with also as per the agent. आपको सब्जेक्ट को आगे से लाकर पीछे लाना है, उसके साथ बाई का प्रयोग कर देना है, और सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बदलना है. और अगर ऑब्जेक्ट को आगे लाओगे तो आप इसको यहाँ लाके सब्जेक्ट में बदलेंगे. आप यहाँ पर डायग्राम को अच्छी तरह से समझ सकते हैं. आप आगे देख सकते हैं, एज पर द वर्ब गिवन इन एक्टिव फॉर्म ऑफ बी इज यूजली. यदि V1 ऊपर दे रखी हो तो बी की इज एमआर काम में आएगी, साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी. एक एग्जाम्पल दे रखा है आपको, मैंने पहले ही बता दिया कि डू, डज, डीड का प्रयोग करते नहीं है. आपको बताते हैं डू, डज वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इनको हटाना है तो इनको हटाने के लिए बी की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे ईजेमआर. डीड हटाना है, सेकंड फॉर्म है तो इसमें बी की सेकंड फॉर्म वॉज वर्ब का प्रयोग करना है. ये जहां भी उपयोग करके वही करना है, जहां डू, डज पहले लिखा था उसी जगह पर ईजेमआर का जिस आवश्यकता अनुसार आपको प्रयोग करना है, और जहां पहले डीड दे रखी थी वही आपको आवश्यकता अनुसार वॉज वर्ब का प्रयोग करना है. इस बात का ध्यान रखें. सब्जेक्ट कुछ ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जैसे जिसके पीछे बड़ी होता है, समबड़ी, एवरीबडी. इसके बाद सब्जेक्ट जिनके पीछे समवन, एनीवन. फिर है पीपल, डैड दे रखा हो, पोस्टमैन दे रखा हो, डॉक्टर दे रखा हो. ऐसे
इनका उपयोग आप पैसिव पोजिशन में लास्ट में बाई के साथ उपयोग करने की आवश्यकता नहीं है, ये ऑलरेडी वाक्य से हट जाते हैं। लेकिन याद रखें, अगर वहाँ कहीं नोबडी या नोवन लिखा है तो आपको उनके बजाय लास्ट में बाई नन का प्रयोग करना है, बाई नन का प्रयोग करना। आपको एग्जाम्पल आगे दिखाऊंगा। ये जो डायग्राम था मैंने आपको बताया, ये डायग्राम पूरा केवल तीन पर लागू हो रहा था, अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस। अगर आपके सामने इम्परेटिव सेंटेंस वो होते हैं जिनकी डायरेक्ट शुरुआत वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से होती है, जिसको बेयर इन्फिनिटिव भी कहते हैं, और उसके बाद ऑब्जेक्ट दिया होता है, ऐसे वाक्यों को बदलने के लिए आपको प्रयोग करना है लेट लिख देना है, फिर बी लिखना है और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना। अब एक बात तो दिमाग में रख ले कि बी के परिवार के बिना पैसिवाइजेशन बिल्कुल गलत है, और बिना ऑब्जेक्ट के भी पैसिवाइजेशन गलत है। ऑब्जेक्ट होना बहुत ही जरूरी है। ऑब्जेक्ट या तो सजीव होगा या निर्जीव होगा, आइदर इट में बी एनिमेट और इनएनिमेट। और अगर आप इसे नहीं पहचान सकते तो दिमाग में इतना जरूर बैठा लें कि ऑब्जेक्ट को पहचानने के लिए हमें हुम और व्हाट के प्रयोग करने पड़ते हैं, और ये सीधा मेन वर्ब के बाद ही आ जाता है, डायरेक्ट पीछे जाने की आवश्यकता नहीं है। आप यहाँ देख सकते हैं, अगर इसे इम्परेटिव सेंटेंसेस के अंदर अगर आगे प्लीज या काइंडली लिखा है, आगे लिखा हो या पीछे लिखा हो, और इसके बाद वर्ब दे रखी है या कोई भी रिमेनिंग पार्ट दे रखा है, आपको बदलते वक्त यू आर रिक्वेस्टेड टू लिखना है। आप यहाँ भी देखते हैं, बी का भाग देख सकते हो, सब्जेक्ट तो यू ही प्रयोग हो जाता है, आर बी का भाग है और रिक्वेस्टेड थर्ड फॉर्म आ गया। हमारा सूत्र क्लियर हो जाता है कि बी की फॉर्म भी आ गई और थर्ड फॉर्म भी आ गई, और इसके साथ वर्ब और सेंस भाग काम में आ गया है। आप देख सकते हैं किस भाग को हटाना है और किस भाग को जोड़ना है। इस भाग को आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं। आप इस पूरे डायग्राम को एक बार पुनः आप यहाँ से देख सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पर लिखे हैं जिनका आपको बारीकी से मैं देखे। मित्रों, आपने डायग्राम देखा, इसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने पहला एग्जाम्पल यहाँ दिया है, समबड़ी ब्रिंग्स माई टिफिन डेली। आप देख सकते हैं ऑब्जेक्ट आ गया रहा है माई टिफिन। ब्रिंग्स यहाँ पर चूंकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, उससे थर्ड फॉर्म भी बनानी है, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो हमें बी की फर्स्ट फॉर्म का भी इस्तेमाल यहाँ पर करना है। शेष भाग आप देख सकते हैं डेली वापिस जोड़ दिया है, और आप देख लें पीछे ओमिशन कर दिया है, समबड़ी को पीछे लिखने की आवश्यकता नहीं है। दूसरा है कोयना डजेंट लाइक आइडल लाइफ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोयना सब्जेक्ट है, डजेंट लाइक और आइडल लाइफ, आइडल लाइफ आ गया नियमानुसार। आप देख सकते हैं कि मेन वर्ब के तुरंत बाद ही ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट को पहचानने के लिए क्या या किसको का उपयोग करते हैं, व्हाट या हुम का प्रयोग कर सकते हैं। तो आइडल लाइफ आगे लाया है, डज को हटाना आपको मैंने पहले बता दिया है, डू डज डिड को हटाना है। डज यहाँ पर कौन सी फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है, तो उसके बजाय हमें बी की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करना है, इज का प्रयोग करना है। नॉट कभी हटता नहीं, नॉट का प्रयोग वापिस होता है, और लाइक की थर्ड फॉर्म लाइक्ड होगी, और बाई कोयना एजेंट वापिस पीछे लिख दिया गया, नॉट कभी हटता नहीं है। इस तरह से आप यहाँ देख सकते हैं कि आगे वाक्य लिखा है, एनिमल्स डू नॉट फॉलो लॉकडाउन लाइफ। आप लिखें लॉकडाउन लाइफ आके आ गया, डू हट गया, डू के बदले इज एम आर प्रयोग हो गया वापिस, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया डू डज के बदले इज एम आर का प्रयोग करना है, और डिड के बदले वॉज वर्ब का प्रयोग करना, नॉट आ गया, फॉलो के बदले फॉलोड हो गया, और बाई एनिमल्स पीछे आ गया। आप देख सकते हैं प्रश्न की स्थिति देख लें आप, जैसे कि डिड यू, यहाँ प्रश्न दे रखा है, डिड यू स्टडी इंग्लिश ड्यूरिंग लॉकडाउन पीरियड, क्वेश्चन मार्क है। आप देख सकते हैं डिड हटा दिया, डिड के बदले किसका प्रयोग करते हैं, वॉज या वर्ब का प्रयोग होगा, बी की सेकंड फॉर्म है, क्योंकि डिड सेकंड फॉर्म है तो बी की सेकंड फॉर्म हो गई। आप देख सकते हैं यू सब्जेक्ट है, उसके नीचे इंग्लिश प्रयोग कर लिया, मेन वर्ब के बाद इंग्लिश लेकर इंग्लिश प्रयोग कर लिया। आप देख सकते हैं स्टडी के नीचे स्टडीड हो गया, कहीं कोई तकलीफ की मैटर नहीं, भले आप इसको प्रश्नवाचक के रूप में लें, वॉज इंग्लिश स्टडीड ड्यूरिंग लॉकडाउन पीरियड, और बाई आप लिख सकते हैं यू पीछे है। पीछे आप देख सकते हैं साइन ऑफ इंट्रोगेटिव, साइन ऑफ इंट्रोगेटिव का प्रयोग वापिस कर दिया गया वहां पर। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, अगला एग्जाम्पल देख सकते हैं, नोबडी कम्प्लीटेड द गिवन टास्क यस्टरडे। आप देख सकते हैं द गिवन टास्क आगे ले आए, कम्प्लीटेड चूंकि सेकेंड फॉर्म है, उससे दो बदलाव होंगे, एक तो कम्प्लीटेड अपने आप में थर्ड फॉर्म हो जाएगा, लेकिन चूंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो बी की भी सेकंड फॉर्म वॉज का प्रयोग होगा, वॉज कम्प्लीटेड हो गया, कहीं टेंस याद रखने की आवश्यकता नहीं है, इट इज नॉट नीड टू रिमाइंड इन माइंड
what tense it is. Only you have to confirm that which form is there. If V2 is there, then you have to change it to V3. And was is used B2. Was is the B2 form. Here was completed yesterday by none. I have told you earlier, in place of nobody and no one, you have to write none. Where have you put my bag? Where has my bag been put by you? अब यहाँ पर बीन क्यों आया? क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं हेयर के साथ पुट थर्ड फॉर्म है, तो मैंने कहा था थर्ड फॉर्म है तो बी की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना है, बीन हो गया। पहले वाले हेल्पिंग वर्ब डू डज और डिड के अलावा वापिस आती है, लेकिन एज पर द नंबर जैसे वचन के अनुसार वापिस आती है, आपको इसका प्रयोग करना है। आप इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल मैंने यहाँ देखे। देखो वाई आर यू कमिटिंग मिस्टेक्स नाउ, वाई आर मिस्टेक्स बीइंग कमिटेड बाई यू नाउ, क्वेश्चन मार्क इज देयर। आप देखते हु वाला अक्सर वाक्य आपको बहुत परेशान करता है, हु टीचेज यू इंग्लिश। यू मे लुक हियर, बोथ द ऑब्जेक्ट्स हैव बीन गिवन आई ओ एंड डी ओ। आई ओ व डी ओ दोनों से पैसिव वॉइस बनाया जा सकता है। आप देख सकते दोनों से मैंने यहाँ पैसिव वॉइस बनाया। हु को हमेशा बाई हुम में चेंज करते हैं। आप देख सकते हैं टीचेज वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म टॉट हो गई, लेकिन फर्स्ट फॉर्म है तो बी की फर्स्ट फॉर्म क्यों होगी? आर होगी। आर क्यों हो गया? क्योंकि यू को हम आगे लाए, आर के अनुसार यू का प्रयोग किया। बाय होम आर यू टॉट इंग्लिश, और पीछे आप देख सकते हैं क्वेश्चन मार्क है तो वापस क्वेश्चन नंबर। अगर आप डीओ से चेंज करते हैं, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से इंग्लिश से चेंज करते हैं, तो बाय होम इज इंग्लिश हो जाए, क्योंकि इंग्लिश के साथ इज का प्रयोग होगा, टॉट टू यू क्वेश्चन मार्क होगा। हु को बाय होम में बदलते हैं क्योंकि सब्जेक्ट होता नहीं है। आप देख सकते हैं अगले इस तरह से वाक्य अब आ रहे हैं, इम्परेटिव सेंटेंस वाला, शट द डोर, सीधी वर्ब फॉर्म दे रखी है और बाद में ऑब्जेक्ट है। हमने आपको बताया था लेट का प्रयोग करना है, लेट द डोर बी शट, बाय यू प्रयोग करें तो ठीक, नहीं करें तो कोई दिक्कत नहीं है। यू हैव टू चेंज एज पर द रूल्स, लेट प्लस ऑब्जेक्ट प्लस बी प्लस वी थ्री, शट हियर यूज एज वी थ्री ऑल्सो। प्लीज शट द डोर, इन प्लेस ऑफ प्लीज यू आर रिक्वेस्टेड टू। आप देख सकते हैं यू सब्जेक्ट हो गया, आर बी की फॉर्म हो गई और रिक्वेस्टेड आ गया, थर्ड फॉर्म भी हो गई, टू शट द डोर देख सकते हैं। आप डोंट वाला एक वाक्य और देख सकते हैं, डोंट स्पॉइल माई पेंटिंग। आप इसको लेट से भी बदल सकते हैं और यू आर फॉरबिडन से भी बदल सकते हैं। लेट माई पेंटिंग नॉट बी स्पॉइल्ड बाई यू, और यू आर फॉरबिडन टू स्पॉइल माई पेंटिंग, आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इस तरह से आप ये पूरा जो एक्टिव पैसिव है, अगर आप उसको सही ढंग से वो इस्तेमाल करेंगे, तो मैं मानता हूँ कि आप अच्छे से इसको आप सीख जाएंगे। मित्रों, अगर आपको आज का ये जो टॉपिक है हमारा एक्टिव टू पैसिव अगर बहुत अच्छा लगा है, समझ में आया है, तो आप मित्रों तक जरूर उसको भेजें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, ताकि भविष्य में आप जब भी इन हायर सेकेंडरी स्कूल्स क्लासेस के पश्चात जो कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करें तो भी ये काम आ सकता है। एक